अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है दोस्तों। मैं हूं आपका दोस्त शहबाज। हमेशा की तरह एक और नई वीडियो एक महीने के बाद मैं लेके आ रहा हूं आप लोगों के लिए। आई एम रियली सॉरी, मैं बिल्कुल भी आप लोगों को सही से टाइम नहीं दे पा रहा, लेकिन अब मेरी कोशिश है कि इस महीने के अंदर मैं अगली 2-3 वीडियोस में निकाल दूं। एक आज एक्वा के रिलेटेड और एक दो और हैं, थोड़ी सी ऑफ टॉपिक हैं, ज़रूर देखिएगा, एंजॉय कीजिएगा और काफ़ी हेल्पफुल होंगी वो आप लोगों के लिए। अच्छा, एक्वा आज मेरे पास है, ये 2013-14 मॉडल की जो गाड़ी है ये वो मेरे पास है आज, और 1500 सीसी ये गाड़ी है, हाइब्रिड है और पेट्रोल सिर्फ सूंघती है, यानी कि लिटरली सिर्फ सूंघती है। तो एवरेज वगैरह की बात हम टेस्ट ड्राइव के दौरान करेंगे, अभी मैं ज़्यादा आपको तंग नहीं करूँगा। थोड़ा सा फ्रंट की तरफ आ जाते हैं। प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स हैं इसके अंदर और फॉग लाइट इसमें कुछ में, बहुत कम गाड़ियों में है। अलबत्ता इसके भी प्रियस की तरह जो सिग्नेचर हाइब्रिड गाड़ियों के इशारे होते हैं, उसी तरह इसका इशारा मेन लाइट से सेपरेटेड है। इसके अलावा इसमें 2 ग्रिल्स हैं, ये एयर इनटेक के लिए और वो नीचे थोड़ी सी गार्निशिंग वाली ग्रिल है। इसकी बेचारी की थोड़ी सी ठुक चुकी है, लेकिन जो है यानी ये होती सीधी है। तो इसके अलावा वाइपर्स हमारे पास 2 हैं, मोनो वाइपर नहीं है गाड़ी में। हाँ, अलबत्ता वॉशर मोनो है इसमें। इसके जो साइड मिरर्स हैं दोनों, वो लॉक करने के ऊपर वो भी फोल्ड हो जाते हैं। ये गाड़ी जी वर्जन है, तो इसके अंदर पुश स्टार्ट भी मौजूद है। क्रूज़ कंट्रोल इस गाड़ी में नहीं है, ये जो स्पेसिफिकली आज मेरे पास रिव्यू के लिए, इसमें क्रूज़ कंट्रोल नहीं है। इसके अलावा ट्रैक्शन कंट्रोल इसके अंदर है, ABS ब्रेक्स हैं, क्लाइमेट कंट्रोल है, एवरीथिंग यू नीड। इस गाड़ी को मैं थोड़ी सी विड्थ से तशबीह दे सकता हूँ कि विड्थ के करीब है ये इसका सारा स्पेस, इंटरनल स्पेस, इसका बॉडी स्ट्रक्चर, क्योंकि ये भी हैचबैक है वो भी हैचबैक है और दोनों टोयोटा की हैं, तो काफ़ी क्लोज़ हैं। कंफर्ट लेवल विड्थ से इसका मैं थोड़ा सा ज़्यादा भी कर सकता हूँ और कुछ जगह पे इसको मैं नीचे भी कर सकता हूँ, क्योंकि जब खड्डों की बात आती है, जैसे कि मैंने प्रीवियस वाली वीडियो में बताया था आपको कि खड्डों के अंदर हाइब्रिड गाड़ी को पता नहीं यानी क्या ही हो जाता है, यानी कि फील बहुत बुरी आती है कि कड़क कड़क सही, यानी कि वो प्लास्टिक फीलिंग का झटका जो होता है वो आता है अंदर। वैसे ये इसके लिए मैं इस गाड़ी को ब्लेम नहीं करूँगा अब, क्योंकि जैसे जैसे 2018-19 मॉडल आ रहे हैं गाड़ियों के, उन सब में इवन के ऑडी के कुछ मॉडल्स हैं जो नीचे जो Q2 हो गई, A3 होगी, उसका भी कोई फिनिश इंटीरियर का इतना अच्छा नहीं है। थोड़ा सा प्लास्टिक उसका उस तरह सॉफ्ट नहीं होता, हार्ड प्लास्टिक यूज़ किया जा रहा है उसमें। तो इस गाड़ी में भी कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, ये वैसी है जैसे प्रियस है, और इसके अलावा वेज़ल भी ऐसी ही है। साइड पे हम आ चुके हैं और साइड पे कुछ ज़्यादा फीचर्स हाईलाइट करने के लिए तो नहीं है। ये है कि इधर इसमें सन वाइजर्स आते हैं फैक्ट्री फिटेड। इसके अलावा कीलेस एंट्री है इसमें भी जस्ट आपको रिमोट कैरी करना होता है। आप हैंडल को टच करते हो तो वो खुल जाती है और यहाँ पे टच करते हो तो वो लॉक हो जाती है। और साइड स्कर्ट्स इसमें नहीं है। इसके अलावा हाइब्रिड मोनोग्राम इसमें मौजूद है। साइड मिरर्स इसके फोल्डिंग हैं, इसके अंदर इंडिकेटर्स मौजूद हैं और एंटेना यहाँ से आपको नज़र आ रहा होगा। इसके अंदर जापानी गाड़ियों का एक सिग्नेचर एंटेना होता है, ये सब में तकरीबन मौजूद होता है, तो ये इसमें भी मौजूद है। ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी ठीक है। अब हम गाड़ी के पीछे आ चुके हैं और इस गाड़ी का जो एक सबसे बुरा फीचर मुझे लगा है वो इसकी पिछली लाइट है। पता नहीं क्यों, लेकिन यानी मुझे अट्रैक्ट नहीं करता, थोड़ी भद्दी लगती है, टू बी वेरी ऑनेस्ट। इसके अलावा लाइटें LED हैं ये, और जो वाइपर है इसके अंदर वो भी मौजूद है पिछला, वही ब्लू हाइब्रिड मोनोग्राम, एक्वा की मोल्डिंग्स, और ये स्पॉइलर है एक छोटा सा इसमें जेन्युइनली आता है। इसमें टेल लाइट यहाँ पे भी मौजूद है ब्रेक की। गाड़ी के अंदर हम पहुँच चुके हैं और अंदर बैठ के मुझे वही फीलिंग आ रही है कि विट्स की कोई रिश्तेदार है ये ताल्लुक़ में। इसके अलावा इसमें दोनों साइड पे हमारे शीशे मौजूद हैं जो मेकअप वाले होते हैं। ख़वातीन बहुत खुश होंगी इस गाड़ी से। और इसके अंदर मल्टीमीडिया स्टीयरिंग कंट्रोल्स भी मौजूद हैं, AC भी कंट्रोल कर सकते हैं आप और डेक भी कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें अंदर इसका जो डैशबोर्ड है वो ऑल प्लास्टिक है। इसमें ये वाला जो एरिया है वो थोड़ा सा आपका डिफरेंट शेड दे रहा है और ये वाला ओवरऑल ब्लैक है।
और दरवाजे ओवरऑल एक तीसरा शेड दे रहे हैं, तो काफ़ी कॉन्ट्रास्ट को मिक्स करके इसका इंटीरियर डिज़ाइन किया गया है। जो हेड स्पेस है वो काफ़ी कंफर्टेबल है। मैं कोई 5, 10, 11 के करीब हूँ, तो मुझे तो कोई मसला नहीं है ये चलाने में, मैं कंफर्टेबली बैठा हूँ। कप होल्डर्स इसमें काफ़ी सारे हैं, 2 बीच में हैं, एक इस दरवाजे में, एक उस दरवाजे में और एक पीछे। तो आप अगर पेप्सी बहुत पीते हैं तो आपके लिए काफ़ी आसानी है इस गाड़ी में। यहाँ पे आपके मोबाइल रखने की जगह भी मौजूद है, इधर आप सिक्के वगैरह भी रख सकते हैं। और यहाँ पे भी आपका एक कंपार्टमेंट दिया गया है, इसमें आप अपनी चीज़ें स्टोर कर सकते हैं। तो इसमें स्टोरेज काफ़ी है हर जगह, यानी छोटी छोटी चीज़ें जो एवरीडे यूज़ की होती हैं वो आप सुकून से इसमें स्टोर कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें जो स्पीकर्स हैं वो 4 हैं, 2 अगले दरवाज़ों में, 2 पिछले में, और इसमें ट्वीटर्स भी मौजूद हैं। क्रोम हैंडल्स इसके हैं, और इसके अंदर भी सिर्फ एक ऑटो विंडो है, बाकी सारी इसकी यानी फुली ऑटो नहीं है कि आप जिस तरह लिफ्ट करते हो तो ऊपर चली जाती हैं। इसके अलावा इस गाड़ी में जैसे कि जापानी गाड़ी हर गाड़ी में तकरीबन फ़ीचर होता है लाइट एडजस्टमेंट का, तो वो इसमें भी मौजूद है। ट्रंक स्पेस इसका काफ़ी कंसिडरेबली अच्छा है, बहुत बड़ा नहीं है, बहुत छोटा नहीं है, लेकिन विड्थ से आई कैन बेड ये काफ़ी बड़ा है और काफ़ी सारी इसमें आपकी चीज़ें आराम से आ जाएंगी। इसके अलावा इसकी सीट्स भी फोल्ड हो जाती हैं, तो अगर आपको कुछ ज़्यादा सामान रखना है तो आप इसको आराम से लोड करके इसमें लेके जा सकते हैं। अब मैं उसी सीट की एडजस्टमेंट के हिसाब से आके पीछे बैठ चुका हूँ, और पीछे काफ़ी जगह है मेरे पैरों के लिए, और ये भी ठीक है जो हेड स्पेस है, यानी कि ज़्यादा नहीं है, बस ठीक है, यानी कि होगा तकरीबन इतना है। तो जो एक प्रॉब्लम है वो ये है, ये जो इसका कर्व है ये आप हिट कर सकते हैं उतरते चढ़ते हुए, तो ये जहन में रखिएगा अगर आपने ये ख़रीद लिया है। तो आज हम पहुंच चुके हैं टोयोटा एक्वा के अंदर, और ये टोयोटा एक्वा जी वर्जन है। इसके तकरीबन 4 से 5 वर्जन है, जिनमें एक एल पैकेज है, एस पैकेज है, जी पैकेज है, जी एलईडी पैकेज है, जी एस पैकेज है। तो ये जी वाली है और काफ़ी ऑप्शनल गाड़ी है ये। इसकी मैं फ्रेंडली रन एक लगा चुका हूँ अपनी गाड़ी के साथ भी एक्वा का, तो ये काफ़ी हद तक करीब रहती है उसके, यानी कि या आगे चली गई तो आगे रह गई, पीछे चली गई तो पीछे रह गई, यानी कि इंजन की जो आउटपुट है तकरीबन आप कह सकते हैं कि करीब है दोनों की। इसके अलावा ये मानी हुई हाइब्रिड है, जिसकी एवरेज इस वक्त हाइब्रिड गाड़ियों में आई कैन से कि सबसे अच्छी जा रही है। कि इस वक्त भी ये गाड़ी हमें शहर के अंदर 30 किलोमीटर पर लीटर दे रही है, कि आप ये ले लो या आप CD70 रख लो तो आपकी पेट्रोल की खुली बचत है। तो गाड़ी चलाने में ड्राइव, क्योंकि जब मैंने आपको बताया है कि इसकी ग्रैंडी की जितनी आउटपुट है, तो आप समझ सकते हैं कि इसकी तो बॉडी कुछ भी नहीं है उसके हिसाब से, तो यानी कि काफ़ी तेज़ गाड़ी है ये। थोड़ा सा इसको मैं अभी पैर रखते हैं, देखते हैं क्या होता है। और ये हम पहुंच गए 90 और 100, यानी कि एक तो मुझे ये जो CVT का जो मज़ा है ना, ये बहुत मज़े का लगता है कि आप एक्सीलेटर पे पूरा पैर रख के बैठ गए हो और पता भी नहीं लगता कि गाड़ी शिफ्ट कर रही है, तेज़ चल रही है, और यानी कि बहुत मज़े की एक एक्सीलरेशन होती है, वो कॉन्टीन्यूअस एक्सीलरेशन। एक और ऑप्शन जो इसकी जो लो वाली ऑप्शन वाली गाड़ी है, जो जैसे L और S वाली पैकेज में, वो इस हैंड रेस्ट का नहीं है। यहाँ पे मेरे हैंड रेस्ट की जगह है इस गाड़ी के अंदर, वो उनमें नहीं है। इसके अलावा इस गाड़ी में ट्रैक्शन कंट्रोल भी है और ABS ब्रेक्स हैं, और यानी कि व्हाट एल्स डू यू वांट फ्रॉम अ कार। लेकिन हाँ कि वैसे भी यानी अभी इसके अंदर कैबिन नॉइज़ का लेवल थोड़ा सा ज़्यादा है, और स्पेशली हाईवेज़ के ऊपर जब आप जाते हैं और आप अगर म्यूज़िक सिस्टम ऑन नहीं करके चला रहे तो आपको वाज़े तौर पे कैबिन नॉइज़ फील होगा, साथ से गाड़ी गुजर रही है और अपने टायरों की इसकी गूंज काफ़ी, और यानी कि पता लगता है कि छोटी गाड़ी है ये। एक और बात कि ये गाड़ी जब फुली चार्ज आप इसको कर लेते हैं, यानी कि बिजली में लगा के नहीं, जब इसको चलाते हुए आप इसको अच्छी तरह इसकी बैटरी को फुल चार्ज कर लें
तो फिर अराउंड 15 to 16 किलोमीटर्स ये गाड़ी सिर्फ आपकी इलेक्ट्रिक पावर पे भी आप चला सकते हैं। काफ़ी बड़ी अचीवमेंट है ये। तो गड्डी है छोटी है लेकिन हरकत दी वड़ियां वाली है।